दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है बॉलीवुड की मशहूर गायिका अनुराधा पंडवाल जी ने बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता अमोल पालेकर साहब के निर्देशित टीवी सीरियल में भी अपनी आवाज़ दी है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि आखिर वो कौन सी टीवी सीरियल है जिसमें अनुराधा पंडवाल जी ने अमोल पालेकर साहब के निर्देशित टीवी सीरियल में अपनी आवाज़ दी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे देखा जाए तो अनुराधा पंडवाल जी ने अमोल पालेकर साहब की बस एक ही निर्देशित टीवी सीरियल है जिनमें अपनी आवाज़ दी है। जी हाँ दोस्तों, सन 1987 में एक टीवी सीरियल आई थी। टीवी सीरियल का नाम है कच्ची धूप, और इस टीवी सीरियल में लीड रोल पे अमोल पालेकर साहब ही थे। इसके साथ भी डायरेक्शन भी अमोल पालेकर साहब ने ही किया। और इस टीवी सीरियल का टाइटल सॉन्ग कच्ची धूप, जिसे बहुत अपनी बेहतरीन आवाज़ में अनुराधा पंडवाल जी ने अपनी आवाज़ दी। और इस टीवी सीरियल का संगीत विजय सिंह जी ने दिया और लिरिक्स कमलेश पांडे साहब ने दिया। और दोस्तों, इस गीत को 80 के दशक में काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया। तो एक झलक इस गीत की तरफ। तो दोस्तों, यही टीवी सीरियल है कच्ची धूप, और इस टीवी सीरियल में बॉलीवुड की मशहूर गायिका अनुराधा पंडवाल जी ने अमोल पालेकर साहब के निर्देशित इस टीवी सीरियल में अपनी आवाज़ दी है। तो दोस्तों, मेरे ख्याल से आप लोगों ने ये टाइटल टीवी सीरियल गीत जो है वो सुने ही होंगे। 80 के दशक में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था, और मेरे ख्याल से आप लोगों को अपना बचपन जो है वो याद आ गया होगा। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा बॉलीवुड की मशहूर गायिका अनुराधा पंडवाल जी ने बस ये एक ही टीवी सीरियल है जिसमें अमोल पालेकर साहब के निर्देशित टीवी सीरियल में अपनी आवाज़ दी है। तो दोस्तों, आप लोगों को ये बहुत ही खूबसूरत टीवी सीरियल टाइटल सॉन्ग जो है वो अनुराधा पंडवाल जी की बहुत ही बेहतरीन आवाज़ में कैसा लगा, एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।